हाँ जी सत श्रीकाल किसान वीरो, स्वागत है तुहाडे अपने यूट्यूब चैनल ट्रैक्टर मैफे विच ते मैं तुहाडा होस्ट मठाड़ू साडे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हाँ। तो दोस्तों हाजिर हुए हैं 10 बजे तक की मौसम की जानकारी लैके तो वीडियो में शुरू करता पड़ा तुहाडे अगे एक प्यारी जी गुजारिश करता कि मेरे चैनल ट्रैक्टर मैफे ने जरूर सबसक्राइब करो तो नाल लगे बैल के आइकन जरूर दबा दो ताकि जी भी असीं वीडियो पाया करांगे तुहाडे तक सब तो पहला पहुँच जा करूगी। तो हुण तुहाडा बहुता समा ना लैंदे होए जी करदे हां अज की वीडियो में शुरू कि आउंदे 4-5 दिन पंजाब के बहुत सारे खेतों मौसम लगभग साफ ਅਤੇ खुश्क रहने नाल दोपहर समय खुश्क उत्तरी पश्चिमी हवावां के चलते तेज़ हवावां के खौरे चलने की उम्मीद है। अगले 2 दिन के पारे 'ਚ कोई खास बदलाव की संभावना नहीं है। उस तो बाद कुछ खेत्रों में तापमान 40 ਨੂੰ पार कर सकता है जी, जिस नाल कुछ थाई लो वर्गी स्थिति बनने तो इनकार नहीं किया जा सकता। पहलां दसे अनुसार 10 मई के नेड़ एक बार फिर चंगियां फुहारां नाल धूड़ हनेरी का माहौल मुड़ सरगम होने की संभावना हैगी है। इस नाल नरमा पट्टी के किसान वीरां नूं सलाह हैगी है कि जल्द तो जल्द नरमे की बिजाई का काम नेपरे चाढ़ देण। बीते दिनी चक्रवाती तूफान फानी उड़ीसा के तटवर्ती इलाकों नाल टकराउण तो बाद भारी तबाही मचाई, पर हुण उत्तरी पूर्वी दिशा च अगे वधदा होया लगातार कमज़ोर हो रहा है। इस समय तूफान पश्चिमी बंगाल के हिस्सों से डीप डिप्रैशन में तब्दील हो चुका है और लगातार कमज़ोर हो रहा है। तो इस मेरे हिसाब नाल जिहड़ा यह फानी तूफान है हुण खत्म हो जाएगा तो जिहड़ा नुकसान होने तो बचा जा सकता है। तो मेरे द्वारा दी जानकारी तुहानूं किसान वीरों कितनी वधिया लगी कृपा करके वीडियो नूं कमेंट लाइक शेयर जरूर करा करो तो अपने सुझाव जरूर दिया करो। धन्यवाद वीरों।